राज्य में मानसून की दस्तक ने उत्तराखंड के तराई क्षेत्र के रहने वाले लोगों को जहां चिलचिलाती गर्मी से राहत प्रदान की है, तो वहीं किसानों के चेहरे भी इस बरसात के बाद खिल उठे हैं। काशीपुर और आसपास के क्षेत्रों में रुक रुक कर हो रही बारिश ने जहां तापमान में गिरावट की है, तो वहीं इस बारिश के बाद धान की फसल के साथ साथ मक्का, गन्ना की फसलों की रोपाई के लिए किसानों को मदद मिली है। आपको बता दें कि बारिश न होने की वजह से धान की रोपाई लगातार प्रभावित हो रही थी, जिससे किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें बन गई थी। उनकी निगाहें बादलों पर टिक गई थी और मौसम विभाग की भविष्यवाणी भी इस बार दगा दे रही थी। बारिश न होने से किसान लगातार परेशान था और तो और जिन काश्तकारों के पास नलकूप की सुविधा नहीं है, वे हताश और परेशान हो गए थे। अब चूंकि तराई में प्री मानसून बारिश ने दस्तक दे दी है, जिसकी वजह से तापमान में गिरावट आई है। किसानों के मुताबिक ये बारिश उनके खेतों के लिए सोना बनकर बरस रही है और तो और ये बारिश धान की फसल के साथ साथ गन्ना और मक्का की खेती के लिए भी बहुत फायदेमंद साबित होगी। अब किसान खेत का पानी उतरते ही जुताई कर रोपाई के लिए खेत तैयार करने की योजना बना रहे हैं। किसान पवनदीप के मुताबिक ये बारिश उनके लिए सोना है। किसान कहते हैं कि उन्हें बारिश ने दोहरा लाभ दिया है। एक तो तापमान कम हो जाने से उनके साथ साथ पशुओं को भी गर्मी से राहत मिली है। धान की नर्सरी भी अब जल्द तैयार होगी, रोपाई के लिए खेत भी जल्द तैयार होंगे, अब जुताई भी सहज हो जाएगी। सब्जियों का उत्पादन करने वाले किसान कहते हैं कि बारिश के कारण उनकी बागवानी की फसलों की पैदावार बढ़ जाएगी। धान की फसल बो रहा है और बरसात में ऐसे लग रहा है कि जैसे ऊपर वाले ने हमारे लिए मेहरबानी कर दी है कि जैसे कुदरत खुश हो गया हमें देखकर, जिससे धान की बुआई के लिए बोरों में पानी आ चुका है। इससे पानी की कोई कमी नहीं होगी, अच्छे से धान लगाया जाएगा हमें। बहुत बढ़िया बारिश हो रही है, क्या नाम लेते हैं, बहुत फायदेमंद है, सोना बरस रहे हैं। और क्या नाम लेते हैं, 2 दिन पहले तक कोई उम्मीद नहीं थी कि धान लग जाएगा। ये बारिश ये गन्ने के लिए भी फायदेमंद है, धान के लिए भी है, मक्का और भी मक्का जो भी चीज़ है इस टाइम, चरी बाजरा सब के लिए फायदेमंद है। काशीपुर से उत्तराखंड खबरनामा न्यूज़ की रिपोर्ट। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताज़ा अपडेट के लिए।